हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल। तो आज मैं बनाने जा रही लौकी के कोफ्ते। तो इस लौकी को मैंने अच्छे से धो लिया था और मैंने इसको कद्दूकस भी कर लिया है। अब मैं इसका पानी निचोड़ के और मैं एक बाउल में डाल दूँगी ऐसे, जिससे मैं इनको पानी निचोड़ के मैं इसको बाउल में डाल रही हूँ। ठीक है, ऐसे डाल देना है। तो मैंने आधा किलो लौकी ली थी, क्योंकि ज़्यादा लौकी लेती तो वेस्ट हो जाती सब्ज़ी। तो फिर मैं इसमें ने 2-3 हरी मिर्च डाल दी काट के, और एक प्याज डाल दिया मैंने बारीक काट के। साथ में मैं लाल मिर्च डाल दूँगी 1 छोटा चम्मच, और 1 छोटा चम्मच हल्दी का डाल दूँगी, और 1 छोटा चम्मच मैं धनिया पाउडर का भी डाल दूँगी। और ठीक है, 1 चम्मच मैं नमक भी डाल दूँगी, और मैं इसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी। तो इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि इसके मैं कोफ्ते बना पाऊँ। इसके बाद मैं इसमें डाल दूँगी बेसन। तो बेसन हमें उतना डालना है जितना ये अच्छे से मिक्स हो जाए। तो हमें पानी की इसमें बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि जो होते हैं ना, जो लौकी वैसे ऑलरेडी इसमें पानी होता ही होता है। मैंने निकाला था तब भी वो काफ़ी गीली थी, तो उसमें ये अच्छे से मिक्स हो गए थे। तो इसमें मैंने पानी बिल्कुल भी नहीं डाला, मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया था। और अब मैं ये कढ़ाई मैंने रख दी है, और ये मैंने डाल दिया रिफाइंड। ये कल मैंने बनाई थी सब्ज़ी, तो उसमें ये बच गया था, तो मैंने ये डाल दिया। और साथ में मैं और भी रिफाइंड डाल दूँगी, ताकि इसमें मैं अच्छे से कोफ्ते अपने तल पाऊँ। तो मैंने जो बेसन डाल के रखा हुआ था घोल, मैं उसके पकोड़े बनाऊँगी इसमें ऐसे गोल गोल। और आप अपनी इच्छा से बना सकते हैं, जैसे खाते हैं आप वैसे बनाइए। गोल गोल खाते हैं तो गोल गोल, नहीं तो चम्मच से भी आप बना के डाल सकते हैं। तो मैंने आपको चम्मच से भी दिखाए हैं, और मैं गोल गोल बना के भी दिखाऊंगी। तो आप दोनों देख लीजिए कि दोनों हम कैसे बना सकते हैं। तो 5-6 एक बार में हम डाल सकते हैं। अगर हम ज़्यादा ऑयल डालते हैं तो हम ज़्यादा पकौड़े भी बना सकते हैं। तो मेरा ऑयल अभी मैंने कम डाला हुआ है, तो इसलिए मैं 5 या 6-7 तक डाल सकती हूँ। अब इनको मैं अच्छे से पकने दूँगी, मैं जल्दी से मिलाऊँगी नहीं, क्योंकि जल्दी से मिलाने से क्या होता है, टूट जाते हैं। अब मैंने इनको थोड़ा जल्दी घुमा लिया था, तो उसमें से एक आध टूट गई थी। तो इनको मैं अच्छे से पका लूँगी। देखिए रेड हो चुका है। अब मैं इनको निकाल लूँगी प्लेट में। अब दूसरे जो मैं बनाऊँगी ना, वो मैं गोल गोल करके बनाऊँगी। उसको आप देखना, आपको जो पसंद आए आप वैसा ही बनाइए। अगर आपको रेसिपी पसंद आए ना, तो मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर करें, ताकि जो भी न्यू वीडियो मैं आपके फ़ोन में डालूँ वो सबसे पहले आपके पास पहुँचे। ठीक है गाइस, तो ये देखिए, ये गोल गोल बना रही हूँ मैं पकौड़े कोफ्ते। तो इनको मैं देखिए ऐसे डाला है मैंने। तो ये पूरे गोल ही बनाऊंगी। तो आपको जैसे अच्छे लगते हैं आप वैसे ही बनाइए। अब इनको 2-3 मिनट होने दूंगी, ताकि ये अच्छे से नीचे से पक जाए और ये टूटे नहीं, क्योंकि जल्दी हम करते हैं तो टूट जाते हैं। अब देखिए मैंने आराम से इनको मतलब पलटा है, तो बिल्कुल सही पके हैं, एक भी नहीं टूटा। जब ये अच्छे से रेड हो जाएंगे दोनों साइड से, तब हम इनको निकाल लेंगे प्लेट में।
ये देखिए अच्छे से पक चुके हैं। तो अब हम इनको निकाल लेते हैं। और फिर हम इसको साइड में रख देंगे। अब दूसरी कढ़ाई में हम इसका बनाएंगे तड़का। अब हम वो जो बचा था हमारा ऑयल, वही हम ऑयल निकालेंगे और इसमें हम डाल देंगे। जितना आपको सही लगता है उतना डालिए। और ये खड़े मसाले हैं, 2 इलायची हैं, 2-3 लौंग हैं, 1 तेज पत्ता है और 1 लाल मिर्च बड़ी, जीरा है। वो सब मिक्स करके मैंने इसको भून लिया है 2 मिनट तक। जब ये लाल हो जाए तब हम इसमें डाल देंगे 2 प्याज। तो देखिए ये प्याज मैंने इसमें डाल दिए 2। अगर आप चाहें तो इनको पीस के अच्छे से मिक्सी में भी वैसे भी डाल सकते हैं, पर मुझे मिक्सी में पिसा हुआ मुझे स्वाद नहीं लगता है, तो मैं हमेशा हाथों से ही काटती हूँ। पर मेरे पास मिक्सी भी है और दूसरी मशीन भी है जिसमें प्याज कट होते हैं, पर मुझे अपने हाथों के प्याज कटे हुए अच्छे लगते हैं, तो मैं हाथों से ही कट करके हमेशा सब्ज़ी बनाती हूँ। तो मैंने इसमें 4 या 5 हरी मिर्चें काट के डाल दी हैं और 1 मिनट तक मैं पका लूँगी। इसके बाद मैं इसमें अदरक और लहसुन का पेस्ट भी डाल दूँगी। तो ये अदरक लहसुन का पेस्ट है, अब इसको डालूँगी। और ये जीरा जो भी मैंने सामान डाला था ना अभी, तेज पत्ता, वो मैंने सब निकाल लिया है, क्योंकि उसका जो फ्लेवर है ना वो इसमें सब्ज़ी में आ चुका है, इसलिए मैं निकाल लेती हूँ। क्योंकि अगर वो मैं नहीं निकालूँगी ना तो वो सब्ज़ी में मुंह में आता रहेगा सबके, तो इसलिए मैं वो निकाल लेती हूँ, क्योंकि हमें फ्लेवर चाहिए, वो फ्लेवर हमें मिल चुका है। तो इसको 2 मिनट पका लेंगे ताकि जो अदरक लहसुन का कच्चापन है वो निकल जाए। अब मैं इसमें थोड़ा सा पानी भी डाल दूँगी। जो हमने लौकी में से उसको निचोड़ के निकाला था ना, वही पानी थोड़ा सा बच गया था, तो वो मैंने फेंका नहीं है, वो मैं इसमें यूज़ कर लूँगी। तो इसको अच्छे से मिला के इसमें मैं टमाटर डाल दूँगी। टमाटरों के साथ मैं 1 चम्मच इसमें नमक भी डाल दूँगी, ताकि नमक से क्या होता है, जो टमाटर होते हैं ना वो थोड़े जल्दी गल जाते हैं, या तो बहुत टाइम लग जाता है गलने में, तो इसलिए साथ ही टमाटर डाल के 2 मिनट तक मैं ढक्कन लगा के इसको वेट करूँगी। अब देखिए ये टमाटर अच्छे से गल चुके हैं, तो मैंने ये इसमें डाल दिया, क्योंकि वो उसमें मुझे चावल बनाने थे, वो मैंने खाली करके इसमें मैंने डाल दिया है। तो अब इसमें मैंने 1 चम्मच डाल दिया है लाल मिर्च और आधा चम्मच हल्दी पाउडर, 1 चम्मच धनिया पाउडर, ये सब डाल के मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी और इसको 1-2 मिनट पका लूँगी, ताकि इसका जो कच्चापन है वो निकल जाए मसाले का। अब देखिए मसाला अच्छे से पक चुका है। तो जैसे मसालों में से तेल निकलना शुरू हो जाए तो समझ लें रेडी हो गए। तो अब मैं इसमें कोफ्ते डाल दूँगी, जो मैंने लौकी के कोफ्ते बनाए थे, और इनको मिक्स करके पानी डाल लूँगी। जितना हमें ग्रेवी बनानी है हम उतना पानी डाल देंगे। तो इनको 2-3 मिनट अच्छे से पका लेंगे। देखिए ये पक चुकी है सब्ज़ी अच्छे से। अब मैं इसमें काली मिर्च और जीरे का पाउडर डाल दूँगी, उससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। तो मैं ये हमेशा डालती हूँ सब्ज़ी में, क्योंकि इससे मेरी सब्ज़ी बहुत टेस्टी बन जाती है। तो आप भी डालें अगर आप नहीं डालते तो। और ये देखिए मैंने आपको सर्व करके दिखा दिया कि कितनी अच्छी लग रही है। आप चावलों के साथ खाएं, रोटी।